जब आपके बच्चे को खांसी होती है और उसी टाइम आप उसको कफ सिरप पिला देते हैं, तो अभी रुक जाइए, आपको एक बहुत ही अच्छी रेसिपी बताऊंगी होममेड कफ सिरप की, जिसको आप घर में बना के अपने बच्चे को पिला सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए थोड़े से तुलसी के पत्ते, थोड़ी सी काली मिर्च और अदरक। थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से पीस लेंगे, उसको फिर हम छान लेंगे। उसमें आधी चम्मच हमने शहद मिक्स करनी है और अच्छे से मिक्स करके कुछ इस तरीके का आपके पास एक लिक्विड तैयार हो जाएगा। बच्चे को 1/4 टीस्पून आपने पिलाना है एक बारी पे, और आपके बच्चे को दिन में 2 बार देंगे तो खांसी 2-3 दिन में ही बिल्कुल ठीक हो जाएगी।